तो ये है Hyundai की एसेंट गाड़ी और इसमें कुछ प्रॉब्लम है। उस्ताद जी से पूछते हैं क्या प्रॉब्लम है। भाई साहब ये गाड़ी है जो इस गाड़ी की ना लैच आवाज़ कर रहे हैं, जो देखेंगे आप ये ना इसके ना जिसको कोई चलने बोलता है, कोई रोकर बोलता है, आवाज़ करने जो कि टाइट नहीं है पूरे, देखेंगे कि आवाज़ कर रहे माने प्रॉब्लम क्या है इसमें? इसमें नॉइज आता है। अच्छा। कस करके वो साउंड बनेगा, कर करके टाइपिट आवाज़ करता है। अच्छा। एक तरह से पहले टाइपिट होता था, मिलाते थे, अब इसको रोकर बोलते हैं। रोकर, अच्छा। हाँ जी। तो इसकी क्या होता है, लैच बोलते हैं इसको। तो इसको क्या होता है, चेक कर रहे हैं, खराब है, 3-4 खराब है इसमें, जो साउंड आ रहे हैं इसमें। तो ऐसा लग रहा है पूरे इंजन में साउंड बन रहे हैं। तो इसको खोला हमने, 5 पीस खराब है और इसको ही मंगाया है, आएगा जिसको लगाना है। इसको फिर क्लीन करेंगे, पूरा क्लीन करके लगाएंगे। अच्छा। देखिए खोल रखा हमने। फिर फिटिंग करके फिर ऑयल चेंज करेंगे, इंजन ऑयल फिल्टर का चेंज करके फिर गाड़ी स्टार्ट करेंगे। अच्छा, गाड़ी स्टार्ट करेंगे। जो कि इसमें 5 पीस खराब हैं जो हमने चेक किया है। तो लगभग कितने का आएगा ये पार्ट? एक भाई जेन्युइन अगर होगा तो करीब 500 रुपये के आसपास का हुंडई का, 500 कुछ रुपये का है। और मार्केट में तो 250, 200, 150 जैसे ले लो। तो ये लेकिन हम हुंडई के जेन्युइन डालेंगे इसमें। अच्छा, Hyundai के हुंडई जेन्युइन डालेंगे। अभी ऑर्डर दे दिया, कल आ जाएगा पार्ट। अच्छा। फिर लगाएंगे। अभी मैंने कस्टमर को बता दिया ये चीज़ ख़राब है आपका। तो इंजन से जो साउंड आता है वो क्या क्या चीज़ का आता है? इसका भी आता होगा? इंजन का साउंड देखिए हर तरह के होता है, अलग अलग कि साउंड है कैसा, वो समझना पड़ेगा आपको। अब मान लीजिए इंजन का साउंड, इंजन में सब कुछ लगा हुआ है। अच्छा। अगर आपका अल्टरनेटर आवाज़ कर रहा है तो भी इंजन का साउंड है। अच्छा। एसी फिल्टर है, ये आपका एसी पंप आवाज़ कर रहा है, अल्टरनेटर कर रहा है, या आपका पावर स्टीयरिंग पंप कर रहा है, हाँ। या वाटर पंप कर रहा है, कुछ भी करता है मान लीजिए। अदरवाइज तो प्रॉब्लम तो आपके इंजन की कहलाएगा ना। अच्छा। लेकिन वो देखना पड़ेगा कि आवाज़ किस चीज़ के अंदर है। अच्छा। अब जैसे इसमें कोई साउंड नहीं, बिल्कुल ओके गाड़ी है, इसमें रोकर में आवाज़ था। रोकर? हाँ, तो इसको मेन चीज़ रोकर कहते हैं। इसमें रोकर में आवाज़ था, चिड़िया भी बोलते लोग। अच्छा। लेकिन हाँ, लेकिन इसके अंदर देखें कप्सूल से लगे हुए जो रोकर होते हैं, ये बाहर निकल जाते हैं। ये ठोकेंगे यहाँ से बाहर निकल जाएगा। अच्छा। इसको क्लीन करेंगे। अब हमने चेक कर लिया 5 पीस खराब है। 5 पीस खराब है? हाँ जी। तो मैंने सर को बता दिया कि जी इतने का है, आप ला के हमें दे दो। अच्छा। या हम लाएंगे तो इतने का, आप जैसा अच्छा लगे। अभी एक ओनर आएंगे, भी बताएंगे लाना है, क्या करना है और कैसे क्या करेंगे वो। तो लगभग कितने दिन में ठीक हो जाता है ये? गाड़ी कल आ जाएगी, गाड़ी दे दूँगा। 2-2.5-3 घंटे काम है। 2.5-3 घंटे ना? अच्छा। तो लेबर चार्ज लगभग? लेबर चार्ज से हम इंजन ऑयल फिल्टर वगैरह सब चेंज करके सब करके मैं 1000 रुपये लूँगा। 1000 रुपये जी। तो ये है गाड़ी Hyundai की एसेंट। और अगर आप वीडियो में न्यू है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए।